आज के बच्चों इस वीडियो में हम सीखेंगे बर्ड्स नेम हिंदी और इंग्लिश में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है कोआ। कोआ को अंग्रेजी में बच्चों कहा जाता है क्रो। क्रो। नेक्स्ट है बच्चों चील, और चील को अंग्रेजी में कहा जाता है ईगल। ईगल। नेक्स्ट है तोता। तोता को अंग्रेजी में बच्चों बोला जाता है पैरट। पैरट। नेक्स्ट है चिड़िया, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है स्पैरो। चिड़िया मीन्स स्पैरो। नेक्स्ट है हंस, जिसे बच्चों अंग्रेजी में कहा जाता है स्वान। हंस मीन्स स्वान। नेक्स्ट है राजहंस, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है फ्लामिंगो। राजहंस मीन्स फ्लामिंगो। नेक्स्ट है कठफोड़वा, जिसे बच्चों अंग्रेजी में वुड पीकर कहा जाता है। वुड पीकर। नेक्स्ट है कबूतर, जिसे अंग्रेजी में बच्चों कहा जाता है पिजन। कबूतर मीन्स पिजन। नेक्स्ट है तीतर, अंग्रेजी में इसे कहा जाता है पार्ट्रिज। पार्ट्रिज। नेक्स्ट है फुदकी, जिसे अंग्रेजी में बच्चों कहा जाता है वार्बलर। नेक्स्ट है खंजन, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है वैगटेल। नेक्स्ट है बच्चों धनेश, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है हॉर्नबिल। नेक्स्ट है गिद्ध, और अंग्रेजी में इसे कहा जाता है वल्चर। गिद्ध मीन्स वल्चर। नेक्स्ट है मुर्गी, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है हैन। हैन। नेक्स्ट है राम चिरैया, अंग्रेजी में इसे किंगफिशर नाम से कहा जाता है। किंगफिशर। नेक्स्ट है बत्तख, और अंग्रेजी में इसे डक कहा जाता है। डक। नेक्स्ट है फाख्ता, और अंग्रेजी में बच्चों इसे डव कहा जाता है। नेक्स्ट है गरुड़, और अंग्रेजी में इसे काइट कहा जाता है। नेक्स्ट है कलहंस, जिसे अंग्रेजी में बच्चों कहा जाता है गोसे। नेक्स्ट है टिटहरी, जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है पेविट। टिटहरी मीन्स पेविट। नेक्स्ट है मुर्गा, और अंग्रेजी में इसे कॉक कहा जाता है। कॉक।
नेक्स्ट है चमगादड़ और अंग्रेजी में इसे कहा जाता है बैट। नेक्स्ट है जल पक्षी जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है पेलिकैन।